ऊंचाई तो देख सकते हैं। अभी जस्ट बारिश हुआ है, बारिश में यहाँ पर इंजॉय कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर छतरी रखा हुआ है वीडियो बनाने के लिए, और यहाँ पर देखिए शूटिंग चल रहा है। अपना अपना सब लगे हुए हैं शूटिंग करने में, देख सकते हैं। इतना बारिश हुआ है कि क्या ही बताएं। यहाँ देखिए जितना रही उतना अच्छा है। सब अपना अपना में व्यस्त हैं, हम भी अपना व्यस्त हैं।